अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ सब खैर खैरियत से होंगे। मैं हूँ ज़ैर और आप देख रहे हो ज़ैर भाई चैनल। तो आज का जो ब्लॉग है पैरट्स के हवाले से है। हम आपको सारे पैरट्स वगैरह दिखाते हैं। आज पैरट्स कवर हुए हैं, अभी आपको दिखाता हूँ कवर उठा के, क्योंकि बारिश वगैरह लगी हुई थी तो कवर किया हुआ था। ये देखें माशाल्लाह काफ़ी ज़्यादा पैरट्स हैं और एक नीचे बच्चे वगैरह भी दिए हुए इन्होंने। पिछले दिनों में मैं आया ना तो इन्होंने बच्चे वगैरह भी दिए थे घर में। ये देखें माशाल्लाह से। अभी तो खाली है मेरे ख्याल में, गानियाँ सारी खाली पड़ी हुई हैं। अंडे नहीं दिए उन्होंने, बच्चे सब बड़े हो गए। ये वाइट वाले जो आपको सामने नज़र आ रहे हैं ये इनके बच्चे हैं। काफ़ी सारे पेड़ इसमें लगे हुए हैं। ये हमारे पास जब हम ये लोग लाए थे तो उस टाइम कुछ 4-5 थे। अभी माशाल्लाह काफ़ी ज़्यादा हो गए। पेड़ इनके काफ़ी अच्छे हैं, तो ये काफ़ी ज़्यादा इनकी ग्रोथ हो रही है। ये देखें में ज़्यादातर येलो ही है, येलो और ग्रीन और वाइट कलर के ऊपर काफ़ी सारे बैठे हुए हैं माशाल्लाह। आज के लिए इतने ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चीज़ के साथ। अगर वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।